दूषित कफ सिरप मामले में बड़ी अपडेट सामने आ गई है। मध्य प्रदेश में जानलेवा कोल्डरिफ कफ सिरप से बच्चों की मौत के मामले में पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की और श्रीसन मेडिकल्स के मालिक एस रंगनाथन को गिरफ्तार कर लिया है। इससे पहले छिंदवाड़ा पुलिस अधीक्षक अजय पांडे ने बड़ी कार्रवाई करते हुए तमिलनाडु के चेन्नई में श्रीसन फार्मास्यूटिकल कंपनी के मालिक रंगनाथन पर 20,000 रुपए के इनाम की घोषणा की थी। अब पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया है। कौन है एस रंगनाथन, आपको ये बताएंगे, लेकिन पहले ये जान लीजिए कि उसकी गिरफ्तारी कैसे हुई। छिंदवाड़ा के एसपी अजय पांडे ने बताया कि श्रीसन फार्मा के मालिक एस रंगनाथन को कल रात गिरफ्तार कर लिया गया। उसे चेन्नई की एक अदालत में पेश किया जाएगा और ट्रांजिट रिमांड हासिल करने के बाद छिंदवाड़ा लाया जाएगा। आपको बता दें कि जानलेवा कोल्डरिफ कफ सिरप पीने से मध्य प्रदेश में अब तक 20 बच्चे अपनी जान गंवा चुके हैं। ये आंकड़ा लगातार बढ़ रहा है। बीते 24 घंटे में 3 और मासूमों ने दम तोड़ दिया। अब हिरासत में लिए जाने के बाद रंगनाथन से इस पूरे मामले में पूछताछ की जा रही है। जहरीले कफ सिरप की वजह से बच्चों की मौत का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा। छिंदवाड़ा में 17, पांढुर्णा में 1 और बैतूल में 2 बच्चों की मौत हो चुकी है। 5 बच्चे अब भी नागपुर में जिंदगी और मौत के बीच जंग लड़ रहे हैं। अब कोल्डरिफ बनाने वाली कंपनी के ओनर को हिरासत में लिया गया है। उसे पकड़ने के लिए 2 टीम चेन्नई और कांचीपुरम पहुंची थी। मध्य प्रदेश में 20 बच्चों की मौत के लिए जिम्मेदार जहरीले कोल्डरिफ कफ सिरप बनाने वाली कंपनी श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स है। ये कंपनी 14 साल से तमिलनाडु के कांचीपुरम की एक जर्जर इमारत में बेरोक टोक काम कर रही थी। यहाँ दवाइयाँ बेहद गंदगी के बीच बिना किसी उचित सुविधाएं और नियमों का पालन किए बिना बनाई जा रही थी। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में हुई मौतों के बाद तमिलनाडु के औषधि अधिकारियों की नींद खुली और उन्होंने 2011 से लाइसेंस प्राप्त निर्माण यूनिट का निरीक्षण किया और बाद में परिसर को सील कर दिया। एमपी के औषधि नियंत्रक के पत्र मिलने के एक दिन बाद किए गए इस निरीक्षण में कच्चे माल की आपूर्ति से लेकर दवा निर्माण, परीक्षण और पैकिंग तक हर स्तर पर 364 गंभीर और बड़े उल्लंघनों की पुष्टि हुई है। मध्य प्रदेश से भी एसआईटी के 7 सदस्यीय दल ने चेन्नई पहुंचकर दवा फैक्ट्री की जांच की और खामियों पर रिपोर्ट तैयार की। कांचीपुरम में वरिष्ठ औषधि निरीक्षक पी नितिन कुमार और तिरुवल्लूर में आर शशि कुमार ने परिसर का निरीक्षण किया और पाया कि कंपनी ने दवाओं के निर्माण में लिए कच्चे माल प्रोपिलीन ग्लाइकॉल का एक गैर फार्मास्यूटिकल ग्रेड खरीदा था, यानी दवा बनाने के लिए ये उपयुक्त नहीं था। बावजूद इसके कंपनी ने ना तो इसकी शुरुआती जांच की और ना ही इसमें डाइथिलीन ग्लाइकॉल और एथिलीन ग्लाइकॉल की मात्रा का परीक्षण किया। औषधि निरीक्षक ने पाया कि इस घटिया केमिकल के कई दवाएं तैयार की गई हैं। जांच टीम ने यह भी पाया कि कंपनी के पास उस समय प्रोपिलीन ग्लाइकॉल का कोई स्टॉक नहीं था। कंपनी के पास रसायन खरीद का कोई चालान भी नहीं था। इससे शक और गहरा गया कि कंपनी ने केमिकल को तेजी से खत्म कर दस्तावेज छिपाने की कोशिश की। फरार चल रहे श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स कंपनी के निदेशक रंगनाथन गोविंद राजन 73 साल के हैं और मद्रास कॉलेज से फार्मेसी में इस शख्स ने स्नातक किया था। 80 के दशक में वो प्रोनीट नामक एक हेल्थ टॉनिक चेन्नई के हर दुकानों पर जा जाकर बेचता था। वो इसे गर्भवती महिलाओं के लिए बहुत लाभकारी बताता था। इसकी सफलता में तब रुकावट आई जब विभाग ने इस दवा को अवैध घोषित कर दिया और कहा कि इसके निर्माण में प्रयुक्त सामग्री के लिए राज्य औषधि नियंत्रण विभाग से पूर्व अनुमोदन नहीं लिया गया है। औषधि नियंत्रण विभाग ने रंगनाथन पर फूड सप्लीमेंट्स श्रेणी में एनीमिया के इलाज में इस्तेमाल होने वाले सिरप बेचने का मामला दर्ज किया, क्योंकि उसके पास वैध ड्रग लाइसेंस भी नहीं था। अब देखना है कि सिरप बनाने वाली इस कंपनी के मालिक से पुलिस और कौन कौन से राज उगलवाती है। वीडियो डेस्क amarujala.com। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।